रोम रोम भाई। सुबह के 4 बज चुके हैं और हम चल दिए बेसिक रूटीन पे अपने, जैसे डेली जाते हैं भाई। जैसे देख सकते हो पूरा रोड खाली है। हाँ तो भाई हम अपने ऑफिस पहुंच चुके हैं और ये चौकीदार साहब सो रहे हैं। ये करेंगे भाई सिक्योरिटी। चलो कोई ना, अब चले गए। ड्राइवर उठा भाई। ओहो ओहो, बाबूजी तो सो रहे हैं भी एसी में। चलो देखते हैं भीतर। सूरज, अरे फोन बिठा लेकर तो क्या तो यह फोन धोरे रखियो। लेट हो जाएगा फिर राजस्थान, फिर मत की जाओ, लेट हो जाएगा फिर। क्यों काहे लगा रखो। ये देखो भाई एसी। हाँ तो भाई चला है पंप को इंजन जिगरवा गाड़ी में और लिखा रहे इन्होंने। और तो भाई पहुंच गए पंप पे। अब दिखाऊँ तो मैं सूरज की गाड़ी। बजा सूरज यार कोई गाना है। नेटवर्क नहीं है गाड़ी में गैस चल रही है तो गाना बजा। तो सूरज तेरी जान। तेरी झलक शिवा मर जाऊंगा तेरे प्यार में। तो वैसे अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर और हाँ लाल बटन दबाना मत भूलना, सब्सक्राइब कर।